सदृश लघुचाप परिणत है बात्या मिगजोम। कोहला पाग को लगी रही तुहा को तुहा वर्षा। एबे उत्तर पूर्व तेलंगाना अंचल सक्रिय अवपात दुर्बल है सदृश लघुचाप परिणत होती। बात्या मिगजोम प्रभाव दक्षिण ओडिशा रे किपरि तांडव रचिछि ता नहीं संपूर्ण अपडेट जानिबा। ता आगुरी जदि आपण आम चैनल को नुआ आछन एबे जे आम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु। तबे डेरी नकरी खबर पूरा नजर पकाइबा। क्रमश दुर्बल होइछि बात्या मिगजोम। एबे उत्तर पूर्व तेलंगाना अंचल सक्रिय अवपात दुर्बल है सदृश लघुचाप परिणत होती। आज सकाळ 8:30 उत्तर पूर्व तेलंगाना पार्श्ववर्ती दक्षिण छत्तीसगढ़ और आभ्यंतर ओडिशा और तत्सलग्न आंध्र उपकूल अंचल सक्रिय अवपात और उत्तर पूर्व दिगरे गति करी आउरी दुर्बल होई सदृश लघुचाप परिणत होईछि। आगामी 12 घंटा मध्य आउरी दुर्बल होई उत्तर पूर्व दिगरे गति करी लघुचाप परिणत हब। बात्या मिगजोम प्रभाव राज्यर अनेक स्थान हल्का मध्यम धरण वर्षा हो जाइछि। कोरापुट जिलार प्रबल वर्षा होईछि। पटांगीर सर्वाधिक 11 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड सह सिमिलगुड़ार 9 मिलीमीटर एवं कोरापुटर 7 मिलीमीटर चंदनपुर 5 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड करा जाइछि। आसंता काली दक्षिण ओडिशा रे किछि जिल्ला एवं अन्य केतेक जिल्ला हल्का मध्यम धरण वर्षा होई पारे। गतकाली सकाळ 8:30 कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर नुआपड़ा जिल्ला रे गोटिया बा दुईटी स्थान रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना मध्य रहिछि। एही समय पई एठारे येलो वार्निंग जारी करा जाइछि। यहाँ पर राज्यर पाग बदलिबार संभावना रही। त्या जोगु अमल उपयोगी फसल एवं पनीपरिबा प्रभावित होबार आशंका रही। तबे यात्रा पाणीपाग लाटेस्ट अपडेट आपण माने अलर्ट रहंतु। आपण माने हम वीडियो को केउ अचल देखछन्ति ओ आपण माने वांसर फायर किपरि रहिन्छ आपण माने हमको कमेंट माध्यमरे जणांतु। बस यहाँ थिला पाणीपाग लाटेस्ट अपडेट ए परि पाणीपाग